आग में चलाने वाला हूँ। देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होता है। ये 5 डोर आरसी थार को मैं आज काफी डिफरेंट जगह पे चलाने वाला हूँ। पहले तो देखो मैंने इसको ग्रेवल्स और ये मार्बल पे चलाया है, तो भाई काफी आराम से चल गई है। ऊपर चढ़ाते हैं, ऊपर भी चढ़ गई है। ओ नो भाई, ये तो फिसल के नीचे गिर गई यार। अब इसको दूसरी जगह पे चलाते हैं। यहाँ पे देखो काफी सारे मैंने कील लगा रखे हैं, इसके ऊपर चलेगी या नहीं देखते हैं। ओके चल गई है। अब यहाँ से नीचे उतार देते हैं। ठीक है गाइस, यहाँ पे भी चल रही है। अब इसको आग में चलाने वाला हूँ। देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होता है। ये जल भी सकती है भाई। ओ भाई मजा आ गया यार, ये तो चल गई।